हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं तो आपके पास जब बिगनर्स जो होते हैं ना, उनके पास सॉफ्टवेयर का नहीं इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है। तो जो उन्हें फ्री सॉफ्टवेयर जो हैं वही क्रैक कर करके यूज़ करने पड़ते हैं। तो वो कभी कभी शॉर्ट भी होते हैं। तो उस शॉर्ट को कम करने के बारे में आज मैं बताऊँगा कि अब आपने वॉल्यूम वाले बटन पे राइट क्लिक करना है, रिकॉर्डिंग डिवाइसेस क्लिक करना है। ये देखें, ये जो लेवल ऊपर जा रहे हैं ना, इसको क्लिक करना है, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़, और यहाँ पे जाने लेवल्स में, और ये माइक्रो बूस्ट, ये माइक्रोफोन बूस्ट, ठीक है। तो ये इसकी वॉल्यूम है। अब देखें ना, अब आपने ज़रा काइंडली नोट करने की आवाज़ मेरी ज़रा कम होती जाएगी। तो ये जो है इसे आपके शोर कम ज़्यादा होता है। अगर आप नोट करें उनके शोर भी ज़्यादा हो रहा है और आवाज़ भी ज़्यादा है, ठीक है। तो इसको हमें बिल्कुल 0 पे कहते हैं ना, फिर सही हो जाए। ओके, थैंक यू सो मच।